मेरे पास कोई खिलौना नहीं है, चलो इस लकड़ी से ही गुब्बारे फुलाता हूँ। अरे पागल बुढ़िया, ये कोई तरीका है गुब्बारे फुलाने की? दादी जरा तुम दिखाना। अभी दिखाता हूँ। ये देख बुढ़िया, ये तेरी बस की बात नहीं है, जा यहाँ से। अरे ये क्या, वो रवि फिर से मेरी पत्नी का खिलौना तोड़ दिया। उसकी इतनी हिम्मत, लगता है उसको औकात दिखाना ही पड़ेगा। लगता है उस रवि को पैसों का घमंड ज्यादा हो गया है। अगर आज मैंने अपनी पत्नी को अच्छा खिलौना बनाकर नहीं दिया तो लोगों के सामने मेरा नाक कट जाएगा। उस रवि को लगता है हम लोग गरीब है तो अपनी शौकी चीजें कभी नहीं खरीद सकते, लेकिन जानता नहीं है वो ऐसी चीजें मैं घर पे ही बना सकता हूँ। लेकिन दोस्तों आप लोगों की सपोर्ट की जरूरत है। प्लीज दोस्तों इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना, इस गरीब का भला हो जाएगा। अरे मत रो संपा, ये ले और दिखा दे उस रवि को। अरे बा, इसमें से तो बहुत सारे गुब्बारे निकल रहे हैं।